कभी हिचकी आने पर सोचा है कि ये क्यों आती है? क्या ये सच में किसी के याद करने की वजह से होती है या इसके पीछे कोई और ही साइंस है? असल में हिचकी का सीधा कनेक्शन आपकी सांस वाली मांसपेशी डायफ्राम से है। डायफ्राम हमारे फेफड़ों और पेट के बीच होती है और सांस लेने में मदद करती है। अब जब आप जल्दी जल्दी खाते हैं या ठंडा गर्म साथ में खा लेते हैं तो ये डायफ्राम अचानक सिकुड़ने लगता है। ये सिकुड़न इतनी तेज होती है कि आपकी सांस झटके से अंदर जाती है, जिससे वोकल कॉर्ड्स तुरंत बंद हो जाती है और ये जैसी आवाज आती है।